क्या आप लोग एक ऐसे झरने के बारे में जानते हैं जहाँ से पानी नहीं बल्कि खून बहता है? कुछ भी और अगर मैंने आपको दिखा दिया तो? इस झरने का नाम है ब्लड फॉल्स और ये अंटार्कटिका में बहता है। इसकी खास बात है कि ये -17 डिग्री सेल्सियस में भी जमता नहीं है। अब साइंटिस्ट इसके लाल रंग होने के पीछे काफ़ी सारे रीज़न देते हैं, जैसे वो बोलते हैं कि पानी में शायद आयरन ऑक्साइड है जो हवा के कांटेक्ट में आने पर पानी का कलर चेंज कर देता है। और वो ये भी बोलते हैं कि इस ग्लेशियर के अंदर 30 से 40 लाख माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं। सही इन्फॉर्मेशन देते ना, तो आपको क्या बोलना चाहिए? सॉरी बाबू।